एक छोटी चिड़िया और उसकी माँ हर दिन खेतों में दाना चुगकर घोंसला बनाती थीं। मेहनत से उन्होंने एक सुंदर घोंसला तैयार किया। एक दिन एक उल्लू हाथ में माचिस लेकर आया और घोंसले में आग लगा दी। माँ चिड़िया ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन उल्लू ने उसे घायल कर दिया। यह देखकर छोटी चिड़िया जोर जोर से रोई और मोबाइल से जंगल पुलिस को फोन किया। पुलिस आई, चिड़िया की बात सुनी और उल्लू को गिरफ्तार कर जेल ले गई। तो क्या आपने अब तक इस बहादुर छोटी चिड़िया के लिए एक लाइक नहीं किया?